अस्सलामुअलैकुम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हम आपको बताएंगे चिकन फ्राई की रेसिपी। ये हमने 4 किलो चिकन लिया है, मिक्स चिकन है, हड्डी वाला भी है और दूसरा भी है। तो अब हमने इसको अच्छे से वॉश किया है। वॉश करने के बाद फिर हमने इसमें 1 टेबलस्पून लहसुन अदरक का पेस्ट मिक्स किया है। हमने हाफ टी स्पून इसमें अजवाइन ऐड की है। उसके बाद हमने इसमें 1 टेबलस्पून ब्रोस्ट मसाला होता है नेशनल वालों का, वो ऐड किया है। उसके बाद हमने इसमें 1 टेबलस्पून नमक ऐड किया है। 1 टेबलस्पून ही हमने लाल मिर्च ऐड की है, क्योंकि ब्रोस्ट मसाला में नमक होता है तो इसलिए हमने 1 टेबलस्पून ही ऐड किया है। कम लगेगा तो हम फिर बाद में इसमें ऐड कर सकते हैं। 1 टेबलस्पून ही हमने इसमें काली मिर्च ऐड की है। 1 टेबलस्पून हमने इसमें सूखा हरा धनिया ऐड किया है। उसके बाद हमने 3 छोटे से लेमन जो हैं वो स्क्वीज़ करके इसमें ऐड किए हैं, और अगर आप चाहें तो इसमें 1 टेबलस्पून सिरका भी ऐड कर सकते हैं। फिर हमने इसको अच्छे से मिक्स किया है। वैसे चम्मच से सही से मिक्स नहीं होगा, इसलिए इसको हाथों से मिक्स करना है अच्छे से, और है भी माशाल्लाह से 4 किलो तो फिर चम्मच से सही से नहीं होता। फिर हमने इसमें 4 टेबलस्पून बेसन डाला है, ठीक है, ऊपर ही बेसन का छिड़क दिया। फिर उसके बाद हमने इसको फिर अच्छे से मिक्स किया है। तो अच्छे से मिक्स करके आपने फिर इसको अलग-अलग एक-एक बोटी को मिक्स करना है और फिर ऐसे रखते जाना है, क्योंकि फिर उसमें हर में मसाला अच्छे से लग जाएगा। तो फिर ऐसे आप इसको मैरिनेट करके रख देंगे। ये जैसे मैंने आपको फ़िश फ्राई का बताया था, ये भी हमने चिकन को साथ लेके जाना था, तो हमने इसको शाम को मैरिनेट किया था। तो अब ये अगली सुबह हमने फ्राई करने था गाँव जाके, तो ये 2 किलो घी में ही हमने पहले फ़िश फ्राई की थी, फिर उसके बाद हमने ये अपना चिकन फ्राई किया था। तो ये देखें, फ़िश फ्राई करने के बाद ये ऑयल ऐसा हो गया है। फिर अब इसके बाद हम इसमें चिकन फ्राई कर रहे हैं। तो एक-एक करके हम इसकी वो बोटी को ऐड करते जाएंगे और फिर इसको हम अच्छे से फ्राई करेंगे। आपने ध्यान रखना है कि जो आग है वो आपकी मीडियम होनी चाहिए, ना बहुत ज़्यादा तेज़ और ना बहुत ज़्यादा स्लो। तो ये देखें, चिकन हमारा 10 मिनट बाद फ्राई हो गया था। अब हम इसको अपनी प्लेट में निकाल रहे हैं। तो ऐसे ऐसा करके हम सारा चिकन जो है वो फ्राई कर लेंगे। माशाल्लाह से बहुत अच्छा बना था, सबको बहुत पसंद आया था। आप भी ये रेसिपी ज़रूर ट्राई कीजिएगा। अगर आपको मेरी वीडियोस अच्छी लग रही हो तो मेरी वीडियोस को लाइक करें, वीडियोस को शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें।